कैसा लगा? ভালো লাগছে। ভালো লাগতো, बहुत बढ़िया। हाँ बहुत अच्छा। अपनी बोली में बता दो। ভালো লাগছে। अच्छा अच्छा। মানে हाँ ভালো আছে। साहब आप आए, हाँ सर। कोई आपको दिक्कत तो नहीं हुई? नहीं सर, और आने के बाद आपको क्या एक्सपीरियंस रहा यहाँ पर, आपको खुश है या नहीं? एकदम खुश है। खुश है तो आप और लोगों को क्या मैसेज देना चाहेंगे? सबको बोलेंगे कि हाँ सब अच्छा है, अच्छा एकदम फिट फाट हो गया हम लोग। जी जी आप लोग भी जा सकते हैं। ठीक है सर, थैंक हाँ यू। सर।